दोस्तों नमस्कार। फिर से हम आपके लिए एक 5 टिप्स ऐसे लेकर आए हैं जो आपको सर्दियों में यदि खांसी से लोग परेशान हो जाते हैं, चाहे वो नौजवान हो या बच्चे हों या अवस्था ढली हुई बूढ़े लोग हों, वो अपना इलाज घर बैठे कर सकते हैं। हमारे 5 नुस्खे अपनाने से उनकी खांसी या जुकाम, कैसी भी पुरानी से पुरानी खांसी ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन के अंदर हमारा उपाय करने से आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि यदि मेरी वीडियो पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्लस बेल आइकन कर दें, जिससे इसी प्रकार की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। नुस्खा नंबर फर्स्ट, तुलसी के रस को सेवन करने से सर्दी में कभी आपको खांसी आ ही नहीं सकती। नेक्स्ट पॉइंट है कि बादाम की 5 गिरी ले लें, मुनक्का ले लें 5 काली मिर्च ले लें और इन्हें मिश्री के साथ पीसकर गोली बना लें और दिन में 4-4 घंटे पर एक गोली चूसने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, बड़ी इलायची ले लें। बड़ी इलायची का पाउडर 2-2 ग्राम दिन में 3 बार पानी के साथ पीने से सभी प्रकार की खांसी से राहत मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, थोड़ा सा सरसों का तेल रोजाना उसकी छाती, बच्चे की छाती और गूदे पर लगाने से जल्द खांसी और जुकाम में आराम मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, आधा इंच अदरक व 1 ग्राम तेज पत्ते को 1 कप पानी में भिगोकर काढ़ा बना लें। इसमें 1 चम्मच मिश्री मिला लें। 1-1 चम्मच की मात्रा में दिन में 2 से 3 बार पिलाने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, 1 छोटा चम्मच माँ का दूध या बकरी का दूध मिल जाए ले लें, उसमें आधा चम्मच शहद मिला लें। मिलाकर दिन में 4 से 5 बार चाटने से या बच्चे को चटाने से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिल जाती है। ये एक अचूक उपाय है आयुर्वेद में। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, केला ने आपने सभी ने देखा होगा। केले के सूखे फूल को जला लें, जलाकर उसका भस्म बना लें। भस्म बनाने के बाद इस भस्म को 1 से 25 मिलीग्राम की मात्रा में शहद में मिलाकर बच्चे को 2 से 3 बार चटाने से बच्चे की खांसी, काली खांसी और जैसे भी खांसी हो तत्काल उसमें राहत मिलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, जो नेक्स्ट पॉइंट है, अनार का छिलका ले लें, काली मिर्च ले लें, सेंधा नमक ले लें और बहेरे का छिलका ले लें। इन सभी को समान मात्रा में लेकर पीस लें। पीसने के बाद इसका चूरन बना लें। चूरन बनाने के 1 ग्राम पान के रस या तुलसी के रस के साथ मिलाकर बच्चे को दिन में 3 बार चटाने से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिल जाती है। दोस्तों, ये मेरे बताए हुए नुस्खे यदि आपको पसंद आए हों तो एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको इसी प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।